आज हम बनाने जा रहे हैं टमाटो गाजर का सूप। इसके लिए मैंने 500 ग्राम जितना टमाटर ले लिया है और 250 ग्राम गाजर लिया है। इसको धोने के बाद मैंने बहुत छोटे छोटे पीस में काट के इसे रेडी कर लिया है। अब मैं एक प्रेशर कुकर लूँगी। प्रेशर कुकर में मैं टमाटर और गाजर जिसको मैंने पहले से काट के रखा था उसे मैं ऐड कर दूँगी। ऐड करने के बाद मैं इसमें 1 कप जितना पानी डाल दूँगी और इसको बंद करके मैं 2 सीटी आने तक इसको पकाऊंगी। अब देख सकते हैं इसमें 2 सीटी आ गई है। अब मैं इसको ठंडा करूँगी। ठंडा करने के बाद मैं इसको ओपन किया, तब देखिए टमाटर और गाजर दोनों ही बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। इसे हम अच्छे से चेक कर लेते हैं और अपने आप ही बहुत सारा पानी भी आ गया है। अब मैं एक मिक्सिंग जार में इसे ठंडा करने के बाद पीसेंगे। उसके पहले मैं इसमें ग्रेटेड अदरक ऐड कर दिया है। इन सब को हमें पीस लेना है। देखिए हमने पीस के इसको रेडी कर लिया है। इसके बाद मैं अब इसे स्ट्रेन करूँगी। मैंने एक स्ट्रेनर ले लिया है। थोड़ा थोड़ा करके मैं इसे छाक लूँगी। अगर इसके बीज मुंह में आते हैं तो अच्छा नहीं लगता, इसलिए इसको ज़रूर से छान लीजिएगा। अगर आपका जाली नहीं है तो आप एक कपड़े में भी इसे छान सकते हैं। इसके छान के हमें एक स्मूथ प्यूरी निकाल लेना है। जब भी आप टोमेटो सूप बनाएं, लाल लाल गाजर और टमाटर का ही प्रयोग करें। इससे इसका कलर बहुत सुंदर आता है। अब हमने इसे छान के निकाल लिया है। आप देख सकते हैं बहुत जरा सा ही इसका एक्सट्रैक्ट निकला है। अब मैं उसे अलग कर दूंगी। अब मैं इस बर्तन को गैस के ऊपर रख लूँगी। अब सबसे पहले मैं इसमें नमक ऐड करूँगी। मैं जो गैस को लो फ्लेम में रखा है इसको मैंने। अब मैं 1 चम्मच चीनी ऐड कर रही हूँ। इसे अब हमें स्लो आंच में इसे लगातार चलाइए ताकि नमक और चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए। अब मैं 1 चम्मच कॉर्नफ्लावर जिसे मैंने पानी में पहले से घोल लिया था उसे ऐड कर दूंगी और इसे कंटिन्यूस चलाती रहूँगी ताकि किसी प्रकार का लंप ना बने। देखिए कितना सुंदर कलर आया है हमारे सूप का। अब लास्ट में मैं इसमें पीसी हुई काली मिर्च का पाउडर ऐड कर दूंगी। इसे एक और बार हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब ये सूप सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। खाने के पहले मैं इसमें 1 चम्मच बटर ऐड कर रही हूँ। बटर ऐड करना ऑप्शनल है, किंतु इसे ऐड करने से बहुत अच्छा स्वाद आता है। ये सूप बच्चे बड़े सभी को दे सकते हैं आप। ये खाने में स्वादिष्ट भी होता है, साथ ही बहुत न्यूट्रिशियस भी होता है। एक बार आप मेरा जैसा सूप बना के देखिए तो बाज़ार का खाना भूल जाएंगे। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगती है तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।